वेलकम गाइस, A to Z ऑटोस कैनिंग में आपका स्वागत है। ये गाड़ी है टाटा की जैस। मारो वो सेल्फ। पाइप भी थी टूटी ना, वो भी मंगाई, वो सारी गलत रखी बेच के उन्होंने। सेल्फ मारो जी। बेच के रखी डीजल गाड़ी। हम आए हैं ब्रेकडाउन गाड़ी में मिसफायर का फॉल्ट। देखते हैं कि क्या दिक्कत है गाड़ी। स्टार्टिंग इशू है। रेस दियो। एक मिनट रुक गया। तो चेक लाइट आ रही है ना। चेक लाइट आई ना, दोनों आई हो, टेम्परेचर की भी आई थी। बंद कर। करते हैं गाड़ी को दोबारा से डाटा एनालाइज, देखते हैं कि गाड़ी में क्या फॉल्ट बना रही है गाड़ी। ये गाड़ी आई थी वर्कशॉप में सेम ही फॉल्ट की वजह से दिन पहले 303 और 304 उस पार्ट को डालने के बाद वो गाड़ी चल रही थी। तो 10-11 दिन के बाद सेम फॉल्ट आता है। तो कस्टमर आते हैं तो करते हैं इसको दोबारा से डाटा एनालाइज। तो हमने इसका इंजन उतारा था। इंजन उतारने के बाद हमने इसकी पिस्टन की रीमूव कर ली, इसलिए सिलेंडर में इंजन था। असेंबल करवाने के बाद गाड़ी में सेम फॉल्ट है रहा है। ये फॉल्ट आने जा रहे हैं गाड़ी में। देखते हैं कि क्या मसला है गाड़ी में। करते हैं गाड़ी को दोबारा बताने बाद और निकालते हैं इसके इंजेक्टर। तो देखते हैं। हम करवाते हैं गाड़ी के इंजेक्टर ओपन, देखते हैं कहीं गाड़ी का इंजेक्टर शॉर्ट ना हो। तो खोलते हैं गाड़ी का इंजेक्टर। चल मार। ये भी ठीक है भाई। ये तो ठीक है, तो कल भी चेक किए थे। इंजेक्टर ठीक होने के बाद हम अगला सेटअप लेंगे स्पार्क प्लग। क्या पता स्पार्क प्लग में करंट ना आ रहा हो, कोई स्पार्क प्लग शॉर्ट होता है, ये फॉल्ट बनाती है गाड़ी। सिलेंडर मिसफायर डिलेक्टेड का फॉल्ट आ रहा है 3 और 4 का भाई। काम कर रहा है, कर जा रहा है। दिखा, चौथा निकाल, तीसरा निकाल। एक मिनट तो लगा के रखियो। तीसरा निकाल। अब ऐसे निकालता। हमारा करंट लगता है, आज प्लास से फटा हुआ।
तो हमने गाड़ी में डाटा एनालाइज़ किया कि करंट भी प्रॉपर मात्रा में आ रहा था गाड़ी में, सिलेंडर तीसरे पे, तो फ्यूल भी सही आ रहा था। तो हमने डाटा एनालाइज़ किया कि गाड़ी का हेड में दिक्कत है, जिसकी वजह से गाड़ी कंप्रेशर नहीं बना पा रही है। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई और लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें भाई। थैंक्स।